देखिए गाइस, ये एक फैक्ट है बहुत बड़ा कि हम इंसानों ने जो करोड़ों साल से इस धरती पे रह रहे हैं, कहीं ना कहीं जानवरों की प्रजातियां तो ख़त्म करी है। मुझे ऐसा लगता है कम से कम 50 लाख से 70 लाख प्रजातियां हम ख़त्म कर चुके हैं। और हो सकता है आने वाले टाइम में इंसानों को वो विनाश का रूप देखना पड़े इस धरती पर जो कभी ना हो। क्यों नहीं? क्योंकि कहीं ना कहीं प्रकृति भी खुद को ही डेवलप करती है, रीबर्थ करती है। प्रकृति जिस तरीके से अभी विनाश चल रहा है, कहीं ना कहीं प्रकृति ही चीज़ों को बनाती है, बिगाड़ती है। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है। धन्यवाद।